कैसे हो आप सब लोग। आप सब लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है यूट्यूब पे, तो प्लीज़ आप सब लोग अगर गलती हो गई तो माइंड मत करना और मुझे सपोर्ट करना। आज मैं रिव्यू करने जा रही हूँ बेला वीटा लग्जरी परफ्यूम का, जो है ट्रायल पैक का। देखते हैं कैसे। इसमें आपको 10 बोतल मिल जाएंगी। बहुत क्यूट सी बोतल, आप खुद देख सकते हो। अलग अलग फ्लेवर पे है, अलग अलग की स्मेल सबकी बहुत प्यारी है। और मेन बात है इनका परफ्यूम, जो कि ये जो स्प्रे बोतल में है, जिसको हम रीयूज भी कर सकते हैं। और इसके साथ मुझे मिला है एक ये फेस वॉश, विटामिन सी फेस वॉश, और एक 5 रुपये का कॉफ़ी पाउच, जो मैं पी चुकी हूँ। आप सब लोगों को कैसा लगा? आप सब लोग मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक कर दें मेरे वीडियो को। अगर कुछ गलती हो, अगर आप मुझे सजेशन देना चाहें तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं। थैंक यू।